हेलो मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। बच्चों, आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं बर्ड्स नेम यानी कि पक्षियों के नाम इंग्लिश में और हिंदी में। तो चलिए जानेंगे बच्चों सबसे पहले कलर के नेम। ये है हमारे कलर्स। क्या है किड्स? ये है हमारे कलर्स। येलो कलर, ऑरेंज कलर, रेड कलर, ये है पर्पल कलर, ग्रीन कलर, ब्राउन कलर, पिंक कलर, डार्क ब्लू कलर, ये है पैरेट ग्रीन कलर, स्काई ब्लू कलर, ये है बेबी पिंक कलर। तो चलिए बच्चों हम देखना स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं बच्चों? बर्ड्स नेम, पक्षियों के नाम। पिजन, पिजन यानी कबूतर। पेंगुइन, पेंगुइन यानी पेंगुइन। कॉक, कॉक यानी के कोयल। कॉक, कूक यानी के कोयल। आउल, आउल यानी के उल्लू। कॉक, कॉक यानी के मुर्गा। कूक यानी के मुर्गा। Pink color, pigeon. P I G E O N, pigeon. Pigeon means कबूतर। P I G E O N, pigeon यानी के कबूतर। अगला है penguin, yellow color, penguin। पेंगुइन यानी पेंगुइन। PENGUIN, पेंगुइन means पेंगुइन। स्काई ब्लू कलर, कुकू। यानी के कोयल। CUCKO, कुक यानी के कोयल। ऑरेंज कलर, आउल। OWL, आउल यानी के उल्लू। OWL, आउल यानी के उल्लू। Purple color, cook. COOK, cook यानी के मुर्गा। COCK, cook यानी के मुर्गा। तो चलिए बच्चों फिर से एक बार पढ़ेंगे। बर्ड्स नेम, पक्षियों के नाम। पिजन, पिजन यानी के कबूतर। पेंगुइन, पेंगुइन यानी पेंगुइन। कॉक, कुकू, कुकू यानी के कोयल। ओल, ओल यानी के उल्लू। कॉक, कॉक यानी के मुर्गा।